आजकल बहुत ठंडा का दिन है, मौसम परिवर्तन हुआ है, लोग को खांसी बुखार अधिक हो रहा है। इसलिए आज आप लोगों के बीच एक घरेलू नुस्खा आप लोगों को बता रहा हूँ, जिसके सेवन करने से आपके बुखार, खांसी, सर्दी सब दूर हो जाएगा। ये देखिए मेरे हाथ में तुलसी है। तुलसी में बहुत गुण है और यह एंटीबायोटिक का काम करता है। बहुत सारे रोगों को तुलसी अकेले दूर करता है। तो तुलसी आप लेंगे थोड़ा, और इसके बाद मैं आपके सामने ये देखिए, इसका नाम है हरसिंगार। यह हरसिंगार इसको बोलते हैं। इसमें बहुत सुगंधित फूल होता है जो रात में खिलता है, ऊपर में सफ़ेद जैसा होता है, इसकी डंटी लाल होती है। और इसको आप बढ़िया से देख लें, ये हरसिंगार आप लोगों के आसपास में मिल जाएगा। इसके ये पत्ते तुलसी के पत्ते, इसके पत्ते ले लेंगे आप। और इसके बाद देखिए आपके घर में ये सूंठ होगा, जिसको आदि का सूखा हुआ सूंठ कहते हैं, ये सूंठ है। इसके बाद आपके घर में ही देखिए ये काली मिर्च है। ये काली मिर्च, ये काली मिर्च आप ले लेंगे। और ये सेंधा नमक है। सेंधा नमक डाले तो और अच्छी बात, नहीं सेंधा नमक मिले तो आप जो आपके घर के खाने का नमक है वही नमक डाल देंगे आप। और हल्दी तो आप लोग उपयोग करते ही हैं, हल्दी डाल देंगे। साथ ही देखिए ये है, इसको गिलोय कहते हैं, आप लोग गुरुजलत्ती बोलते हैं। तो ये गुरुजलत्ती, ये देखिए बहुत दिन का पड़ा हुआ है, फिर भी यह सूखा नहीं। इसमें जीवनीय शक्ति बहुत अधिक होती है। आप किसी भी पेड़ पर आप डाल दीजिए, ये सूखती नहीं है गुरुजलत्ती, गिलोय। ये अपना उसमें से सिर छोड़ता है और ज़मीन को पकड़ लेता है। ज़मीन पर से ही, पेड़ पर से ही अपना रस ले लेता है। इसमें बहुत जीवनीय शक्ति होती है। इसलिए ये इसका कुछ भाग आप तोड़ करके, इतना पीस करके उसमें डाल देंगे। इसके बाद पंसारी के दुकान पर आप जाइएगा तो इतना लंबा लंबा पीपल होता है, पीपल डाल देंगे। लौंग थोड़ा डाल देंगे, संभव हो तो दालचीनी डाल देंगे। इतना चीज़ आप यदि डाल देते हैं, उसका काढ़ा बना लेंगे। और सब चीज़ नहीं भी हो, यदि बाकस जिसको कहते हैं अरूस, यदि अरूस मिल जाए, कहीं मिलता है कहीं नहीं भी मिलता है, यदि मिल जाए अरूस तो अति उत्तम। तो अरूस के पत्ते 4-5 डाल देंगे। और इसका काढ़ा बना करके यदि आप 3 दिन पी लेते हैं सुबह शाम, तो आपका खांसी बुखार सब के सब बिल्कुल ठीक हो जाएगा। वैसे 1 हफ्ता पिए तो और अच्छी, सब दिन भी पिए। लोग चाय पी लेता है, चाय तो नुकसान ही करता है, और यदि ये काढ़ा पिए तो और फायदा होगा। ये आपके भारतीय आयुर्वेदिक काढ़ा है, जो ऋषि मुनि इसका प्रयोग करते थे। आज इसी के प्रयोग नहीं हम और आप कर रहे हैं, इसलिए अनेक प्रकार के रोग हमारे जीवन में आता है। इसलिए इस काढ़ा को बना करके आप लोग पिएं। सर्दी जुकाम खांसी, इससे आपको राहत मिलेगी। बस आज इतना ही बता रहा हूँ। अगले वीडियो में फिर मैं आप लोगों की सेवा हाजिर होऊंगा और रोग में के विषय में बताऊंगा। और बहुत सारे रोगों की यहाँ दवाई बनती है, वो आप ले लेंगे। और मेरा जो नंबर है वो, उस पर आप कॉल करके भी हमसे संपर्क कर सकते हैं। भारी से भारी, कठिन से कठिन
रोगों की इलाज यहाँ संभव है।